साथियों, मैं डॉक्टर आनंद कुमार गुप्ता, चेस्ट फिजिशियन, बलरामपुर अस्पताल, लखनऊ। आज मैं आपको खर्राटों से होने वाले नुकसान के बारे में जागरूक करने के लिए ये वीडियो बना रहा हूँ। साथियों, खर्राटे पैदा क्यों होते हैं? होता ये है कि जब हम सोते हैं तो हमारा पूरा शरीर ढीला हो जाता है। मांसपेशियाँ हों, चाहे स्नायु हो, चाहे पाचन तंत्र हो, चाहे गले की मांसपेशियाँ हों, सब ढीली हो जाती हैं। तो इस दौरान यदि जो ऊपरी श्वसन मार्ग है, गले के ऊतक हैं, अगर सांस के आने जाने से आंशिक या ज़्यादा रुकावट डालते हैं ढीले होने की वजह से, तो उसमें सांस के लेते समय इनमें कंपन पैदा होता है और इसकी वजह से हल्के या भारी खर्राटे की आवाज़ का जन्म होता है। सामान्यतः हल्के खर्राटों से अर्थात ऊपरी श्वसन मार्ग में हल्की रुकावट से कोई खास खतरा नहीं होता है, परंतु तेज खर्राटों अर्थात बढ़ते रुकावट से व्यक्ति के खुद के स्वास्थ्य पर और उसके बेड पार्टनर के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है। बेड पार्टनर उनकी खर्राटों की आवाज़ से अपनी नींद नहीं पूरा कर पाता और वो चिड़चिड़ा होने लगता है। यहाँ तक कि बहुत से केसेस में केवल खर्राटों की वजह से शादियाँ भी टूटती देखी गई हैं। तेज खर्राटा जो होता है वो हवा के रास्ते में, जब कहते हैं कि प्राणवायु वो रोकता है, ऑक्सीजन नहीं जा पाती है शरीर में, तो उसमें आप जो नींद होती है उसके साथ साथ सभी ऑर्गन्स जो शरीर की बनावट में होते हैं सब पर बुरा प्रभाव डालता है। होता ये है कि जब नींद के दौरान ऑक्सीजन की कमी होती है तो जो 10 सेकंड या 10 सेकंड से ज़्यादा अगर सांस रुक जाए नींद के दौरान, ऐसे कुछ मरीजों में ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से सांस में रुकने की शिकायत होने लगती है। अगर लगातार 10 सेकंड या 10 सेकंड से ज़्यादा की सांस रुकने लग जाए तो ये एपनिया कंडीशन कहलाती है। अब अगर उसी सांस के प्रवाह में पूरा रुकने के बजाय 10 या 10 सेकंड से ज़्यादा के लिए 25 से 70% की रुकावट हो जाए सांस के प्रवाह में, तो उसको हाइपोप्निया कहते हैं। यदि पूरी नींद में हम एपनिया व हाइपोप्निया के संख्या को जान लें और पूरी नींद की अवधि से इसको विभाजित कर दें, तो हम पर घंटा होने वाले एपनिया और हाइपोप्निया की कुल संख्या को जान सकते हैं, जिसको AHI एपनिया हाइपोप्निया इंडेक्स कहते हैं। इस को जानने के लिए स्लीप लैब में इसका टेस्ट होता है, जिसको पॉलीसोमनोग्राफी कहते हैं। ये AHI अर्थात 1 घंटे में अगर 5 बार से ज़्यादा हो रही है तो हम कहेंगे कि ये OSA के रिस्क को बता रही है। 5 एडल्ट में अगर 5 से कम है तो हम कहते हैं कि OSA का रिस्क लो रिस्क नहीं है, मतलब प्रैक्टिकली नॉर्मल है। भले इसमें डिजीज़ हो सकती हो, लेकिन 5 से अगर ज़्यादा है तो लो रिस्क है। 15 से 30 के बीच में है तो मॉडरेट रिस्क है। 5 से 15 के बीच में लो रिस्क, 15 से 30 के बीच में मॉडरेट रिस्क और 30 से ऊपर जो है सीवियर रिस्क, हाई रिस्क हो जाता है OSA का। बच्चों में तो एक भी एपिसोड अगर अपनिया का प्रति 1 घंटे में होता है तो वही हाई रिस्क हो जाता है। भारत में 5 से 20% पॉपुलेशन स्लीप से पीड़ित है। स्लीप 3 तरह की हो सकती है, ऑब्स्ट्रक्टिव, सेंट्रल और मिक्स्ड, अर्थात ऑब्स्ट्रक्टिव और सेंट्रल दोनों। सेंट्रल और मिक्स्ड टाइप की स्लीप अपनिया कम मात्रा में होती है, 10 से 20% केसेस हैं टोटल स्लीप अपनिया के, और मेजॉरिटी जो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया की होती है। यदि AHI को हमने जान लेते हैं तो हम ये तो तब होगा जब हम मरीज को सस्पेक्ट कर पाएंगे कि हमको इसमें सिम्पटम हो सकती है, वो टेस्ट कराएं। लेकिन यदि हम कब सोचें कि OSA इसको है तो नहीं, OSA सोचने के लिए, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप अपनिया सोचने के लिए, ऑब्स्ट्रक्टिव मीन्स सांस के रास्तों में रुकावट, स्लीप माने नींद और अपनिया माने श्वास अवरोध। जो श्वास का अवरोध हो रहा है उसको कब हम सोचें,
यदि किसी व्यक्ति में खर्राटे आते हों, साथ में मोटापा हो, दिन में बार बार सो जाता हो, गाड़ी चलाते वक्त भी सो जाता हो, सुस्ती हो रहती हो दिन भर, एकाग्रता में कमी हो, चिड़चिड़ापन हो, याददाश्त में कमी हो, सुबह उठने पर सर भारी रहता हो, नींदापन दिन भर बना रहता हो, रात में उसको सांस बंद होने का भी एहसास हो जाता हो, रात में बेचैन होकर के करवटें बदलता रहता हो, और पहले से अगर उसको डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर की बीमारी हो, या रात में अल्कोहल लेता हो, नींद की गोली लेता हो, तो इन सब लक्षणों और परिस्थितियों पर हम ये सोच सकते हैं कहीं ये OSA ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का शिकार तो नहीं। ये होता क्यों है? इसको और रिस्क फैक्टर को समझने के लिए अगर पॉपुलेशन में स्क्रीन करनी हो, जैसे हाइपरटेंसिव पॉपुलेशन है, डायबिटिक पॉपुलेशन है, इसमें स्क्रीन करनी है तो एक स्टॉप बैंक करके क्वेश्चनर होता है। S फॉर स्नोरिंग, T फॉर टायर्डनेस, O फॉर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, P फॉर ब्लड प्रेशर, B फॉर बॉडी मास इंडेक्स, A फॉर एज, N फॉर नेक का सर्कमफ्रेंस, G फॉर जेंडर। इसमें 0 से 8 की स्कोरिंग है। अगर इसमें स्कोरिंग हम निकालते हैं, हर इसमें 8 लेटर्स हैं, 8 के 0 से 1 हर सबको एक एक का स्कोर दिया जाता है। कितने स्कोर का ये आता है इसको देखते हैं। यदि किसी को स्नोरिंग हो रही है तो 1, टायर्डनेस रहती है दिन भर तो 1, और ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया मतलब रात में सांस रुकती है तो 1 प्लस और हो जाएगा। 140/90 से ब्लड प्रेशर ज़्यादा है तो 1 प्लस और हो जाएगा। 50 साल से ज़्यादा की उम्र है तो 1 प्लस और हो जाएगा। 35 से ज़्यादा BMI है, बॉडी मास इंडेक्स है, तो 1 प्लस और हो जाएगा। गर्दन की माप अगर 40 सेंटीमीटर से ज़्यादा है सरकमफ्रेंस तो 1 प्लस और हो जाएगा, और जेंडर अगर पुरुष है तो 1 प्लस और हो जाएगा। इस तरह से 8 तक इसकी स्कोरिंग जाती है। स्टॉप बैंक में अगर 0 जो मॉडरेट टू सीवियर OSA ने बताया कि मतलब 15 से ऊपर या 30 से ऊपर वाले जो मरीज हैं, जो मॉडरेट टू सीवियर रिस्क वाले मरीज हैं, इनकी रिस्क फैक्टर को समझने के लिए है। अगर 0 से 2 आ रहा है स्टॉप बैंक का स्कोर तो लो रिस्क है फॉर मॉडरेट टू सीवियर OSA। अगर 3 से 4 है तो इंटरमीडिएट रिस्क है फॉर मॉडरेट टू सीवियर OSA। अगर मोर देन 5 है तो हाई रिस्क है OSA के लिए। साथियों, एक चीज़ और है, अगर 3 से 4 का इंटरमीडिएट रिस्क भी है, लेकिन अगर मेल जेंडर है तो ये हाई रिस्क में चला जाएगा। और अगर इसकी बॉडी मास इंडेक्स 35 से ऊपर है तो ये हाई रिस्क में चला जाएगा। तो इस तरह से स्कोरिंग होता है कि ये आए, लेकिन अगर एडिशनल उसके साथ और फैक्टर है तो हम कहेंगे कि ये हाई रिस्क फैक्टर है जो OSA का है। तो ऐसे मरीजों को हमको पॉलीसोमनोग्राफी करा करके अगर उसमें ये बीमारी निकलती है तो उसको इलाज पे लेना चाहिए। क्यों लेना चाहिए, पहले हम इसके पहले समझ लें कि OSA होता ऐसे मरीजों में क्यों है। 1-2 मुख्य संरचनात्मक अगर कोई बनावट है वो बिगड़ी हुई है, जैसे छोटा जबड़ा है, मोटी जीभ है, एक गले में टॉन्सिल्स लंबे समय से हैं, एडनॉइड्स हैं, गले के टिश्यूज़ बनावट के उसमें शिथिल रहते हैं, इस तरह के मरीजों में भी ये OSA पाया जाता है, भले दुबले पतले हों। अल्कोहल लेता हो, स्मोकिंग करता हो, ओबीज हो, हाइपोथायराइडिज्म की बीमारी हो, और इसको अगर न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर्स हो, ओल्ड एज हो, मेल जेंडर हो, हाइपरटेंशन हो, तो इन सब बीमारियों के समूह वाले में OSA होने की संभावना प्रबल होती है। और साथ में जब ये OSA होता क्या है, वो ऑक्सीजन की कमी से शरीर की जो आराम करने की प्रवृत्ति होती है, ऑक्सीजन रात में नींद टूटती है, ऑक्सीजन कमी होती है, उससे जो शरीर में आराम करता है, रिपेयर करता है अपने आप को रात की नींद में, वो हो नहीं पाती। उससे क्या होता है, शरीर के ऊपर बड़ा तनाव और दबाव हो जाता है, उससे पूरे शरीर पर तनाव दबाव पड़ता है, खास करके हृदय पर, उसकी जो रक्त प्रसरण तंत्र है, उसका जो इम्यून सिस्टम है बॉडी का, सब पर बुरा प्रभाव पड़ता है। और अंत में क्या होता है कि तरह तरह की बीमारियों का जन्म होता है, जैसे हार्ट डिजीज़ हो जाएगी, ब्लड प्रेशर अगर अभी तक नहीं था तो वो हो जाएगा, या ब्लड प्रेशर
तो जिनको ब्लड प्रेशर नहीं हो की बीमारी थी, उनका ब्लड प्रेशर हो जाने की डर बढ़ जाएगा, उनको हो जाएगा। या जिनको ब्लड प्रेशर के साथ OSA नहीं है, उनके मुकाबले ज़्यादा दवा खानी पड़ेगी, या फिर उनका रिफ्रैक्टरी हो जाएगा, मतलब ब्लड प्रेशर की ज़्यादा से ज़्यादा दवा देने के बाद भी कंट्रोल नहीं आ रहा होगा। इसलिए जिनका ब्लड प्रेशर रेगुलर दवाओं से कंट्रोल ना आ रहा हो, तो उसमें OSA सोचना चाहिए। उनको हार्ट डिजीज़ हो जाएगी, पक्षाघात हो जाएगा, स्ट्रोक जिसको कहते हैं या फालिस कहते हैं। इंसुलिन रेजिस्टेंस की वजह से डायबिटीज़ होने का डर रहेगा अगर पहले से नहीं है, डिप्रेशन हो जाएगा, एसिडिटी हो जाएगी, मेमोरी लॉस होना चालू हो जाएगा। अस्थमा के रोगियों में रात में दमे का अटैक बढ़ना शुरू हो जाएगा। COPD के पेशेंट में इनको जो है बीमारी सांस की प्रवृत्ति बढ़ जाएगी। कम से कम 10% COPD के पेशेंट में OSA देखा गया है। इलाज क्या है साथियों? जब हम शक करते हैं, डायग्नोसिस बनाते हैं, तो हम उसके पहले पूरे मरीज का असेसमेंट भी करते हैं। अगर उसको स्लीप एपनिया की बीमारी है और उसका ट्रीटेबल काज मिल जाता है, जैसे अभी हमने बताया हाइपोथायराइडिज्म है, अगर उसको मैनेज कर लेंगे हो सकता है वैसे कंट्रोल में आ जाए। अल्कोहल ले रहा है तो उसको बंद कराएंगे, स्मोकिंग करता है उसको बंद कराएंगे, ओबेसिटी है तो उसको मैनेज करेंगे, मतलब वेट नॉर्मल लाएंगे। इन सब काम के बाद भी अगर OSA मेंटेन रहता है तो हम क्या करेंगे कि अगर मरीज के हित में है तो हम जैसे गले का टिश्यू ज़्यादा बढ़ा हुआ है, उसके दबाव की वजह से उसका रास्ता अवरुद्ध होता है, तो अगर ऑपरेशन उसके लिए हितकर है परमानेंट सोल्यूशन देने के लिए, तो हम ऑपरेशन के लिए भी सलाह दे सकते हैं। और एक होता है मैंडिबुलर एडवांसमेंट एपरेटस, जिनके जबड़े छोटे होते हैं, जबड़े पीछे की तरफ होते हैं, तो डेंटल सर्जन मैंडिबुलर एडवांसमेंट एपरेटस अर्थात मैड लगा करके, डिवाइस लगा करके, एडवांसमेंट डिवाइस लगा करके उसको जो है OSA कंट्रोल कर देते हैं। ये भी किया जा सकता है। एक जब इन रास्तों से नहीं हो पाता है तो CPAP, कंटिन्यूअस पॉजिटिव एयरवे प्रेशर नाम की मशीन, CPAP नाम की मशीन का उपयोग किया जाता है। साथियों, जैसे हमने बताया कि रास्ता अवरुद्ध हो जाता है लूज टिश्यू की वजह से, और उससे खर्राटे और सांस में अवरोध होता है। अगर हम उसको तेज प्रेशर से मुंह राग के रास्ते से अगर हवा हम फेंकते रहें ताकि वो टिश्यू आपस में आने न पाए और लगातार हवा जाती रहे, और ना इससे खर्राटे आएंगे ना इससे सांस रुकेगी, और प्राणवायु हमारी ऑक्सीजन जो है लगातार जा रही होगी और हमारे शरीर में ऑक्सीजन कमी नहीं होने पाएगी, और हम आगे इसके आगे जब से हम सुजूस करना शुरू करेंगे हमको जटिलताएं हमारी और बढ़ेंगी नहीं। तो इसका उपयोग करके हम इलाज कर सकते हैं। CPAP में बस एक ही खराबी है, ये महंगी मशीन है, भारतीय सेटअप में थोड़ी महंगी है। सामान्य CPAP की मशीन करीबन 45-50 हज़ार की मिलती है। अगर ऑटो मोड वाली लेते हैं तो और 1 लाख तक भी इसकी कास्ट चली जाती है। नहीं तो ये मशीन इस तरह के रोगों के लिए एक वरदान है। इसके साथ नॉन फार्माकोलॉजिकल ट्रीटमेंट, मतलब मशीनों और दवाएं तो कोई खास है नहीं, भ्रामरी प्राणायाम और उज्जाई प्राणायाम का भी इसके अंदर एडिशनल उपयोग है। बांसुरी बजाने से भी इसमें लाभ मिलता देखा गया है। COPD के पेशेंट में अगर OSA के साथ मैनेज करना है तो उसमें CPAP के बजाय BiPAP का उपयोग करते हैं। स्लीप बहुत रिक्वायर्ड है हमारे शरीर की मेंटेनेंस के लिए। स्लीप जिसको अच्छी आती है, नींद जिसको अच्छी आती है, उसके बहुत सी बीमारियाँ होने नहीं पाती हैं। अच्छी नींद के लिए स्लीप अवेयरनेस, अमेरिकन स्लीप एपनिया एसोसिएशन है जो इसको स्लीप अवेयरनेस डे मनाती है, जो 18 अप्रैल को जो प्रोफेसर कोलिन थे ऑस्ट्रेलियन, इन्होंने जो है 18 अप्रैल 1981 को CPAP से स्लीप एपनिया के उपचार के लिए अपनी स्टडी बताई थी विश्व को। उसी के उपलक्ष्य में हर 18 अप्रैल को स्लीप अवेयरनेस डे भी बनाया जाता है। साथियों, अगर आपके परिवार में किसी को या आपके परिचित में किसी को इस तरह के लक्षण देखते हैं और उसको सही सलाह दे करके उसको सही रास्ते पे ले आते हैं, उसकी स्लीप या कंट्रोल कर देते हैं, तो उसको जो बीमारियां पहले से हैं वो कंट्रोल हो जाएंगी, और जो नहीं आने अभी तक आई हैं वो आएंगे नहीं, और उसकी ज़िंदगी और उसकी वैवाहिक ज़िंदगी दोनों ही सुखद हो जाएगी। धन्यवाद।